हेलो गाइज, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बढ़िया होंगे। तो आज एक वॉशिंग मशीन का कंप्लेन है जो फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। तो कस्टमर सर से मैं बात किया तो सर बोल रहे हैं कि कुछ साउंड आ रहा। तो चलिए देखेंगे क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। चलिए गाइज हम लोग निकल गए कॉल्स के लिए। उससे पहले एक शायरी अर्ज करता हूँ, सुनिएगा आप लोग। कि एक शायर लिखते हैं, एक जख्मी परिंदे की तरह जाल में हम हैं, एक जख्मी परिंदे की तरह जाल में हम हैं, ऐ इश्क अभी तक तेरे जंजाल में हम हैं। और हंसते हुए चेहरे ने भरम रखा हमारा, और हंसते हुए चेहरे ने भरम रखा हमारा, वो पूछने आया था किस हाल में हम हैं। तो गाइज हम लोग आ गए कस्टमर के घर पे। यही वॉशिंग मशीन है, ये 5 स्टार मॉडल है और 10 साल मोटर वारंटी है। चलिए इसको ओपन करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो गाइज ये बैक साइड सीट अपन ओपन कर लिए। चलिए एक बार स्टार्ट करके देखते हैं इसमें कैसा साउंड आ रहा है कि ओके। तो गाइज अपन ऑन करके स्टार्ट करें, बहुत बुरा साउंड आ रहा है। तो इसको पूरा ड्रम खोल के देखना पड़ता क्या प्रॉब्लम है कि इसमें। चलिए इसका टॉप जो डोर रहता है वो ओपन कर लिए। अभी ये इसका जो रिंग रहता है वो रिंग भी ओपन करके देखेंगे पूरा ड्रम निकाल के क्या प्रॉब्लम है कि इसमें गाइस। ये ड्रम ओपन करने से पहले ये दिखा गाइस कुछ अंदर छुपे हुआ है लोहा का, तो उसका ही जो घिस रहा उसका ही साउंड आ रहा है गाइस। तो चलिए उसको निकाल के फिर ओपन करते हैं ड्रम। वो ड्रम टप निकालने से पहले गाइज ये पल्सीटर को अपन ओपन करके निकाल देना रहता ओके, उसके बाद ही ड्रम निकलता। तो गाइज अपन स्क्रू ओपन कर लिए, उसके बाद ये पल्सीटर को निकाल लेंगे गाइज ओके। अब ये ड्रम ओपन करने के लिए 4 स्क्रू रहता, उसको भी ओपन कर लेंगे ओके गाइज। तो गाइज अपन पूरा स्क्रू खोल के ये ड्रम को अपन निकाल रहे। ये देखिए यही टप रहता, ये देखिए गाइज यही है जो स्टील का कुछ गिर गया हुआ है, तो इसके कारण ही वो साउंड आ रहा और ये टप उससे घिस गया है गाइज। तो गाइज फिर से वो ड्रम पल्सीटर ऐसा फिट करके देख ले रहे स्पिन हो रहा है या नहीं हो रहा। चलिए चेक करते आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा गाइज। तो गाइज अब मशीन पूरा ओके चल रहा है, तो अब चलिए इसको पूरा फिट कर देते हैं ओके। तो गाइज मशीन पूरा फिट करने के बाद हम लोग कस्टमर सर को पूरा बता दिए। फिर बताने के बाद हम लोग वहाँ से निकल गए गाइज। अब चलिए गाइज हम लोग जा रहे हैं घर को। उससे पहले एक शायरी अर्ज करता हूँ, सुनिएगा आप लोग। कि जिंदगी में कुछ नहीं कर पाया तो गैरत मार डालेगी, कि जिंदगी में कुछ नहीं कर पाया तो गैरत मार डालेगी, गैरत से बच गया तो बचने की हैरत मार डालेगी। मुझे किसी बात पर रुलाओ कि मेरा दम घुट रहा है, मुझे किसी बात पर रुलाओ कि मेरा दम घुट रहा है, मुझे हर बात पर मुस्कुराने की आदत मार डालेगी। तो गाइज आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें गाइज। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइज।